सबसे पहले हम कलर थेरेपी के साथ स्टार्ट करेंगे। किसी भी पैर के तलवे के जो अंगूठे का जॉइंट है, उस पर हम डार्क ब्लू या ब्लैक कलर से मोटी लकीर बनाएंगे। उसके बाद हम सीड थेरेपी करेंगे, जिसमें 7-8 मूंग के दाने एक पट्टी पे चिपकाएंगे और उस पट्टी को उस कलर जॉइंट पर हम चिपका देंगे। आप रात भर इसको रख सकते हैं, दिन में भी 7-8 घंटे रख सकते हैं, जब तक आपकी खांसी को राहत मिलती है।